फ्रेंड्स, मैंने आटा उस टाइम थोड़ी देर के लिए रख दिया था साइड पे, और मैंने छोटे छोटे पेड़े बना के इसे ना इस शेप में लाया है। डबल रोटी वाला पराठा बनाना है, यानी कि छोटी छोटी 2 रोटियाँ होंगी। अब हमने इसमें, मैंने तो ऑयल लिया, आप इनकी घी वगैरह भी ले सकते हैं। इनको अच्छी तरह से साइडों से प्रेस करके हम इसे हाथों की मदद से बड़ा करेंगे। हाथों को थोड़ा सा ऑयल लगा के इसे हाथों की मदद से बड़ा करेंगे। हाँ जी, तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने एक पैन लिया था, उसमें उसे गर्म करके बिल्कुल उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दिया था, और अब मैंने पराठा इसमें डाल दिया है। अब हम थोड़ा वेट करेंगे इसका थोड़ा सा पकने का, फिर हम इसे पलटेंगे। हाँ जी, तो ये देखिए मैंने इसे पलट दिया था। मैं डालने लगी इसमें थोड़ा सा ऑयल। आप कोई घी वगैरह भी ले सकते हैं। मैं इसे पलटूँ। हाँ जी, तो देखें ये हमारा पराठा बन के बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे प्लेट में निकालेंगे। हाँ जी, तो फ्रेंड ये देखें मैंने प्लेट में निकाल दिया था, और इसकी पराठे की शेप कुछ इस तरह होगी, डबल रोटी पराठे की। हमारी वीडियोस को देखने के लिए और लाइक और शेयर और कमेंट करने के लिए थैंक्स, और मज़े की वीडियोस देखने के लिए हमारे साथ रहिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और जब तक मैं न्यू वीडियोस लेके आऊँगी तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।